हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका रावसार स्टडी क्लास में। आज की वीडियो में हम सीखेंगे 20 चॉकलेट नेम इंग्लिश और हिंदी में। ये है बच्चों डेयरी मिल्क चॉकलेट। इसे हिंदी में डेयरी मिल्क चॉकलेट कहते हैं। ये दूध से बनाई जाती है और बच्चों की सबसे फेवरेट चॉकलेट होती है। ये है बच्चों किटकैट चॉकलेट। इसे हिंदी में किटकैट चॉकलेट कहते हैं। किटकैट चॉकलेट वफर वाली कुरकुरी चॉकलेट होती है जो खाने में टेस्टी लगती है। ये है बच्चों 5 स्टार चॉकलेट। इसे हिंदी में 5 स्टार चॉकलेट कहते हैं। ये कैरमल से भरी हुई चॉकलेट होती है जो बहुत मीठी होती है। Look, this is 5 star. ये है बच्चों डेयरी मिल्क सिल्क चॉकलेट। इसे हिंदी में सिल्क चॉकलेट कहते हैं। ये बहुत क्रीमी चॉकलेट होती है और बहुत सॉफ्ट होती है। ये है सिल्क चॉकलेट। ये है बच्चों हर्शीज चॉकलेट। इसे हिंदी में हर्शीज चॉकलेट कहते हैं। ये चॉकलेट खाने में बहुत स्वादिष्ट होती है और क्रंची भी होती है। This is Hershey's chocolate. ये है बच्चों मंच चॉकलेट। इसे हिंदी में मंच चॉकलेट कहते हैं। इस चॉकलेट में वेफर और चॉकलेट दोनों होते हैं। ये है मन चॉकलेट। ये है बच्चों अमूल मिल्क चॉकलेट। इसे हिंदी में अमूल मिल्क चॉकलेट कहते हैं। ये दूध से बनी स्वादिष्ट चॉकलेट होती है। ये है अमूल मिल्क चॉकलेट। ये है अमूल मिल्क चॉकलेट। ये है बच्चों वॉर्नविले चॉकलेट। इसे हिंदी में वॉर्नविले चॉकलेट कहते हैं। वॉर्नविले डार्क चॉकलेट होती है। इसका स्वाद खाने में हल्का कड़वा और मीठा होता है। ये है बॉर्नविल चॉकलेट। ये है बच्चों फेरारो रोसर चॉकलेट। इसे हिंदी में फेरारो रोसर चॉकलेट कहते हैं। इसका स्वाद खाने में मीठा और एक कुरकुरा वेफर होता है जो बहुत स्वादिष्ट लगता है। ये है फेरेरो चॉकलेट। ये है बच्चे स्नीकर चॉकलेट। इसे हिंदी में स्नीकर्स चॉकलेट ही कहते हैं। इसका स्वाद बहुत अच्छा होता है। ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है। देखो ये है स्नैकर्स। ये है बच्चों मार्स चॉकलेट। इसे हिंदी में मार्स चॉकलेट कहते हैं। मार्स चॉकलेट के अंदर कैरेमल की एक सॉफ्ट परत होती है। देखो ये है मार्स चॉकलेट। ये है बच्चों मिल्की बार चॉकलेट। इसे हिंदी में मिल्की बार चॉकलेट कहते हैं। ये सफेद रंग की दूध से बनी स्वादिष्ट मीठी चॉकलेट होती है। देखो ये है मिल्की बार चॉकलेट। ये है बच्चों बाउंटी चॉकलेट। बाउंटी चॉकलेट को हिंदी में बाउंटी चॉकलेट ही कहते हैं। ये कोकोनट के स्वाद वाली मीठी चॉकलेट होती है जो खाने में कोकोनट जैसा स्वाद देती है। This is Bounty chocolate. ये है बच्चों लायन चॉकलेट। इसे हिंदी में लायन चॉकलेट ही कहते हैं। ये मीठे स्वाद वाली कुरकुरे वेपर वाली लायन चॉकलेट होती है जो खाने में एक अनोखा स्वाद देती है। देखो ये लायन चॉकलेट। ये है बच्चों टार्जन बन चॉकलेट। इसे हिंदी में टार्जन बन चॉकलेट कहते हैं। ये तिरंगे के सेब वाली चॉकलेट होती है जिसका स्वाद मीठा होता है। ये देखने में सबसे अलग किस्म की चॉकलेट होती है। This is Toblerone chocolate. ये है बच्चों फ्यूज चॉकलेट। इसे हिंदी में फ्यूज चॉकलेट कहते हैं। इस चॉकलेट में चॉकलेट के साथ चबाने वाले हिस्से और कुरकुरे वेफर का स्वाद होता है। ये है बच्चों वारवन चॉकलेट। इसे हिंदी में वारवन चॉकलेट कहते हैं। इस चॉकलेट में चॉकलेट मूंगा और कैरेमल का स्वाद होता है। ये अनोखी और स्वादिष्ट चॉकलेट होती है। बारवन चॉकलेट। ये है बच्चों क्रंच चॉकलेट। इसे हिंदी में क्रंच चॉकलेट ही कहते हैं। ये चॉकलेट स्वाद में मीठी और वजन में बहुत हल्की चॉकलेट होती है। This is Crunch chocolate.
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को राव साहब स्टडी क्लास को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू, बाय बाय।